है जी, वो किसी के दबाव में ना आए, और यदि दबाव में ना आकर संतों के सम्मान का ध्यान रखेंगे तो हिंदू समाज फिर उनको सर माथे पर उठाएगा। तो क्या सुरेंद्र जी आपको ये भी लगता है कि कहीं ना कहीं गुजरात सरकार का इस तरीके से इस मामले में इस तरीके का रोल निभाना कि वो निष्पक्ष होकर जांच नहीं करवा रही है, कोई राजनीतिक कारण भी इससे जुड़ा हो सकता है? राजनीतिक कारण मुझे कम दिखाई देता है, इसके पीछे और कारण मुझको ज्यादा दिखाई देते हैं। किन और कारणों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं? अंतर्राष्ट्रीय षड्यंत्रों को नहीं समझ पा रहे हैं और बिना समझे वो उनका हिस्सा बन गए हैं, और अपने ऊपर जिस प्रकार के सब आरोपों का बवंडर उनके ऊपर रहता है जी, वो उससे अपने आप को हिंदुत्व के आंदोलन से दूर दिखाना चाहते हैं, ऐसा मुझको इस सारे प्रयास के माध्यम से लगता है। बिल्कुल। सुरेंद्र जी, आए दिन तमाम जो संत हैं वो इस तरह के आरोपों के नीचे आते जा रहे हैं, आए दिन इस तरह की खबरें आती रही है, तरह तरह के आरोप लगते चले जा रहे हैं संतों के ऊपर। आज संत समाज को अब क्या करने की जरूरत है इस पूरे घटनाक्रम के बाद, आपको क्या लगता है? मुझे ऐसा लगता है पूरे संत समाज को इकट्ठा होना पड़ेगा जी। ये चुनौती का समय है और संत समाज के पीछे हिंदू समाज लगा हुआ है। पूरे देश के संत सब प्रकार के मतभेदों को, ऊंच नीच के भाव को, सब चीजों को भुलाकर ये समय आ गया है जब इनको इकट्ठा होना चाहिए और इकट्ठा होकर यह लड़ाई लड़नी चाहिए। यदि पूरा संत समाज इकट्ठा होकर इस लड़ाई को लड़ता है तो हिंदू समाज निश्चित तौर पर साथ खड़ा होगा, और फिर यह जो लड़ाई होगी इसमें वो अंतर्राष्ट्रीय शक्तियां चाहे कितनी भी मजबूत क्यों ना हो, उनको पराजय का मुख देखना ही पड़ेगा और उनको झुकना ही पड़ेगा। बिल्कुल। इसके अलावा अगर मैं आपसे जानना चाहूं तो विश्व हिंदू परिषद अपनी तरफ से क्या कुछ कदम उठा रहा है ताकि इस तरीके से अपमान ना किया जाए इस देश में रह रहे संतों का? विश्व हिंदू परिषद ने जब ये हिंदू आतंकवाद शब्द का प्रयोग करके हमारी संत परंपरा को अपमानित किया जा रहा था, तब धर्म रक्षा मंच का गठन किया और उस धर्म रक्षा मंच के माध्यम से ही पूरे देश के संतों को एकत्रित करके इस आंदोलन को आगे बढ़ाने की कोशिश की। बिल्कुल। और उसी कड़ी में मुंबई में हमारा पहला धर्म रक्षा मंच का राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ जी। तो पूज्य बापू की सहभागिता, उनका आशीर्वाद, पूरी दुनिया इससे परिचित है। जी जी। तो मैं समझता हूं कि यही एकमात्र रास्ता हो सकता है कि अब सब मतभेदों को भुलाकर एक मंच पर आना ही चाहिए, अन्यथा एक एक करके ये किसी भी संत को नहीं छोड़ेंगे। पिछले दिनों जिस प्रकार का दुष्प्रचार अपने रामदेव बाबा जी के खिलाफ भी किया गया या अन्य संतों को एक एक करके जिस प्रकार से निशाना बनाया गया, ये बहुत दुर्भाग्यजनक है और इस षड्यंत्र को सभी संतों को समझना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सुरेंद्र जैन जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस तमाम बातचीत के लिए। और ज्यादा चर्चा के लिए हमारे साथ फिलहाल फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं मांगेराम गर्ग, बीजेपी नेता हैं। मांगेराम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है A to Z न्यूज में। धन्यवाद। हमारी इस खास पेशकश में हम बात कर रहे हैं कि आए दिन जिस तरीके से तमाम जो देश के संत हैं उनको आरोपों के घेरे में फंसाया जा रहा है, आए दिन कुछ ना कुछ आरोप लगते चले जा रहे हैं संतों के ऊपर, इस पर आपका क्या कहना है? ये कुचक्र इस सरकार ने काफी समय से चला रखा है जी। संत वो वाणी बोलते हैं जो भारत के स्वाभिमान के लिए संतों ने, सन्यासियों ने, गुरुओं ने हमें संदेश दिए हैं जी। और ये देश जो है संस्कृति के लिए जो संस्कार पूरे विश्व को मिले हैं वो भारत से ही मिले हैं जी। आज उन्हीं संतों को अपमानित करना अर्थात हमारी संस्कृति को अपमानित करना है। मैं इसकी भर्त्सना कर रहा हूं और सरकार बगैर सोचे बहुत से जो कदम उठा रही है, मैं कहूंगा ये कदम ठीक नहीं है, देश के लिए घातक सिद्ध होंगे, ये रोकने चाहिए तुरंत। बिल्कुल। धन्यवाद। आरएसएस और बीजेपी भी संत श्री आसाराम बापूजी पर हो रहे अत्याचार को गलत ठहरा रहे हैं। बीजेपी नेता नजमा हेपतुल्ला ने बापू के आश्रमों पर लगातार हो रही छापेमारी की निंदा की, तो संघ भी इस पूरे मामले पर संतुलित कार्रवाई करने की मांग कर चुका है। संत श्री आसाराम जी बापू के खिलाफ हो रहे अत्याचार की निंदा हर तरफ हो रही है। बीजेपी नेता भी लगातार बापू के खिलाफ रची गई साजिश को गलत ठहरा रहे हैं। बीजेपी नेता नजमा हेपतुल्ला का कहना है कि बेवजह किसी संत को सताना ठीक नहीं है। उन्होंने बापू के आश्रमों में लगातार हो रही छापेमारी की भी निंदा की है। बार बार
छापे मारना किसी पे, और फिर इतना मीडिया ट्रायल हो जाती है लोगों की कि अगर वो इनोसेंट भी कोई साबित होता है तो उसकी इनोसेंस को कोई समझता नहीं है। आरएसएस भी बापू के खिलाफ हुई कार्रवाई की आलोचना कर चुका है। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने चंडीगढ़ में बापू के साधकों पर हुए लाठीचार्ज की निंदा की थी। संघ प्रमुख के मुताबिक इस हमले में आरएसएस ने गुजरात सरकार से बात की थी और पूरे मामले में संतुलित कार्रवाई करने को कहा था। एक कानून की बात होती है, एक कुछ घटना हुई उसकी बात होती है। सरकार एक संतुलित विचार करे और निर्दोषों को कष्ट न होने दे, इतनी बात हमने सरकार को कही है और हमको लगता है कि वहाँ की सरकार इस बात को देखेगी। संत श्री आसाराम जी बापू के साधक अहमदाबाद में शांति से प्रदर्शन कर रहे थे। साधकों पर इस बीच हुए लाठीचार्ज को दुनिया ने देखा। इसके एक दिन बाद अहमदाबाद आश्रम में घुसकर देश भर से आए निर्दोष साधकों को पुलिस ने जिस कदर पीटा, ये भी किसी से छिपा नहीं है। निर्दोष साधकों को जेल में बंद करना भी किसी बड़े अत्याचार से कम नहीं है। इस बड़ी साजिश की अब हर तरफ आलोचना होना लाजमी है। चंडीगढ़ से संजीव शर्मा के साथ कमलेश कुमार सिंह, A to Z न्यूज, दिल्ली। भौमिक व्यास हमारे अहमदाबाद से संवाददाता फिलहाल हमारे साथ फोन लाइन पर बने हैं। भौमिक, संत श्री आसाराम जी बापू के ऊपर जिस तरीके के आरोप लगाए गए, उसके बाद राज्य सरकार और पुलिस ने जिस दिशा में कार्रवाई की वो फिलहाल सवालों के घेरे में। इसके अलावा चारों तरफ से आलोचना भी हो रही है उस कार्रवाई की। अभी फिलहाल क्या स्थिति वहां पर बनी हुई है? देखिए, जहाँ तक अहमदाबाद आश्रम बापू जी के आश्रम की जहाँ तक बात की जाए तो जिस प्रकार से कई समय से आश्रम पर जो अत्याचार हो रहे, जो निर्दोष सत्संगियों को शिकार बनाया जा रहा है, खास तौर पर पुलिस की जाति कहे या किसी षड्यंत्र का शिकार कहे या गुजरात सरकार का दबाव माना जाए, निश्चित तौर से आलोचना तो होनी है। क्योंकि हिंदू संतों पर जिस प्रकार से अत्याचार हो रहे हैं और आसाराम जी बापू जो हिंदुओं के बहुत बड़े संत के तौर पर उभर के आए, तो उनके खिलाफ जिस प्रकार से अत्याचार किए गए, लेकिन फिलहाल परिस्थिति देखा जाए, हाल की परिस्थितियों में नजर किया जाए तो आश्रम निश्चित तौर से कार्यरत है। लेकिन पुलिस का जो खौफ है, पुलिस का जो रौब है, वो अभी भी बरकरार है। क्योंकि जिस तरीके से पुलिस ने आश्रम में जो सर्च ऑपरेशन किया था, जिससे कोई आतंकवादियों का सर्च ऑपरेशन करके उनको बाहर निकाला जाता है, वैसे बेगुनाह लोगों को बाहर निकालकर मारा पीटा गया और उनके बाद उनको पुलिस स्टेशन में भी मारा गया। तो निश्चित तौर से हालात अभी भी मतलब जिस तरीके से देखा जाए तो पुलिस की ओर से वैसे के वैसे है, लेकिन आश्रम की ओर से बिल्कुल शांत वातावरण है। ये लोग अपने काम में रहते, ये लोग अपने धर्म और अनुभव का ज्ञान बांटते रहते, आध्यात्मिक अनुभव का सत्संग कराते हैं।